हाय फ्रेंड्स। मौसम बदल रहा है और इस बदलते मौसम में खांसी जुकाम बॉडी एक फीवर बहुत कॉमन है। और आज के परिवेश में तो ऐसा लगता है कि खांसी आई नहीं कि कहीं मुझे कोरोना तो नहीं। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत इफेक्टिव फॉर्मूला, दैट इज JDSS। आप सोच रहे होंगे कि ये JDSS क्या है। इसी की बात मैं अपने वीडियो में करने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली को ज़रूर शेयर करिएगा। बहुत इफ़ेक्टिव है, मैंने खुद पे ट्राई किया है और जिनको भी बताया है उन्होंने ट्राई किया है एंड सबका रिस्पॉन्स यही है कि विद इन अ डे उनका कफ कोल्ड फीवर ऑल गॉन और नेक्स्ट डे से यू आर बैक टू योर नॉर्मल रूटीन। तो इसे क्या करना है और कैसे करना है, चलिए स्टार्ट करते हैं। JDSS का जे स्टैंड्स फॉर जोशीना। आपको दिखाने के लिए मैं दिखा देती हूँ, ये जोशीना कफ सिरप है। अब इसको करना क्या है, जैसे ही आपको फर्स्ट सेंसेशन होता है, सिर्फ गले में एक कंटिन्यूस खराश सी बनी हुई है या फिर आपको लगातार स्नीजिंग आ रही है या आपको लग रहा है आपका एनर्जी लेवल ना थोड़ा सा लो है विथ स्लाइट बॉडी एक या फीवर, बहुत ही हरारत सा, तो पहला डोज आपको उसका ये तब ले लेना है। अब इसका डोज कैसे लेना है, आपको बहुत ही बॉइलिंग हॉट वाटर लेना है, उसमें 1 टेबलस्पून ये मिक्स करना है और इसे चाय की तरह फूक फूक के आराम से पी जाना है। और इसका सेकेंड डोज आपको उसी दिन रात में सोने से पहले लेना है। अब इसकी करता क्या है, आपके जो भी इनिशियल वो सिम्टम्स हैं कफ कोल्ड या बॉडी के, उन्हें वो अरेस्ट कर देता है। तो ये था JDSS का जे, यानी कि जोशीना। इसका नाम बहुत थोड़ा सा फनी है बट बहुत ही इफेक्टिव है। इसे तो मैं अपने ऑफिस के ड्रॉर में भी रखती हूँ, घर में हमारे पास रहता ही है। और तो जैसे ही पहला सेंसेशन होता है, पहला डोज थोड़ा सा एलैबोरेट करके मैं बता रही हूँ कि सपोज आप दोपहर में आपको हल्का सा सेंसेशन हुआ तो आपने दोपहर में 1 डोज ले ली और इसको आप दिन में अगर प्रॉब्लम परसिस्ट करती है तो आप इसको दिन में 3 बार अगले दिन रिपीट भी कर सकते हैं। बट डोंट वरी, इसकी नौबत ही नहीं आती है, क्योंकि अगर आपने ये JDSS का फॉर्मूला वो एक दिन फर्स्ट डे फॉलो कर लिया तो कफ कोल्ड नॉर्मल फ्लू एंड फीवर सब एकदम फिनिश, सबका सफाया हो जाता है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने अगले स्टेप की तरफ। DSS D, स्टेप नंबर D। स्टेप नंबर D स्टैंड्स फॉर डाइट। जी हाँ, जब भी आपको पहला सेंसेशन आया, आपने जोशीना का डोज ले लिया, अब उस दिन आपको जो भी खाना है, अगर हम पूरे दिन की बात करें तो आपको जो भी लेना है सबसे पहले तो बहुत ही लाइट होना चाहिए। से आपको अगर भूख लगी है 2 चपाती खाने की तो आप 1 ही चपाती खाइए, लाइट लीजिए। डेयरी प्रोडक्ट्स बिल्कुल नहीं, कंप्लीट नो नो, जैसे कर्ड हो गया या दूध से बनी हुई चीज़ें, छेने की कोई चीज़, इस तरह की डेयरी प्रोडक्ट्स जो भी है, क्योंकि डेयरी प्रोडक्ट्स कफ बनाने का जो प्रोसेस होता है उसको स्टिमुलेट कर देता है, तो इससे हमें अभी के लिए फ़िलहाल इग्नोर करना होगा। तो आप डेयरी प्रोडक्ट्स बिल्कुल मत लीजिए। हैवी खाना कंप्लीट नो नो, हैवी खाना आपको बिल्कुल नहीं लेना है। एंड साथ में ऑयली, कि ऑयली खाना लेने से आपका जो वो है पित्त मतलब कफ है वो बढ़ेगा और वो ऑयल जो है आपके गले में चुभता भी है। तो पहले दिन कोई भी ऑयली फूड मत लीजिए। और जैसे आप डिनर है या लंच में कोशिश करें कि आप जो भी सब्जी लें वो रसीली हो, रसेदार हो, करी वाली हो, जिसे आप आराम से ले पाएँ, क्योंकि सूखी सब्जी में हल्का सा ऑयल ज़्यादा होता है। तो उसी को मॉनिटर करने के लिए बहुत सिंपल है कि आप यू स्विच टू करी वाली पतले रसे की सब्ज़ी वो लीजिए और लाइट लीजिए, अपनी भूख से थोड़ा आधा लीजिए। अब आप ये सोचिए, आपके मन में ये सवाल, अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि ये लाइट क्यों लेना है। लाइट इसलिए लेना है ताकि आपका डाइजेशन बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो जाए और हम अपने अगले स्टेप की तरफ बढ़ पाएँ। इसके बारे में मैं दोबारा बात करूँगी, इस टॉपिक को छोड़ूंगी, बट आगे चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर 3 S, JDSS का S, पहला S जो है वो है स्टीम। जी हाँ, आपको रात में आपने जोशीना ले लिया, जोशीना लेने के बाद आपको ये स्टीम इनहेलर लेना है और 2 से 5 मिनट कंप्लीट स्टीम लेना है।
अब ये क्यों ज़रूरी है? आप में से बहुत से लोग को लगेगा कि अरे ये क्या है, थोड़ा सा एक काम बढ़ गया। बट यकीन मानिए दिस इज़ वेरी क्रूशियल एंड वेरी इंपॉर्टेंट रूटीन, बहुत ज़रूरी है। पहले दिन अगर आपने स्टीम ले ली तो आपके आगे आने वाले दिनों में आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, यू विल बी बैक टू नॉर्मल। स्टीम लेने से क्या होता है, हमारा जो भी इन्फेक्शन होता है सबसे पहले थ्रोट या नेजल पार्ट में डेवलप होता है, और आपने स्टीम ले ली तो वो उसको एकदम से क्लियर कर देता है, और जोशीना जो दवा है वो तो अपना काम करने वाली है। तो आप देखेंगे अगर आपने पहले दिन रात को सोने से पहले स्टीम ले ली और आप जब मॉर्निंग में उठेंगे तो आपका जो ईएनटी पाथ है, ईयर नोज थ्रोट, पूरा एकदम क्लियर होगा, उसमें कोई भी क्लॉगिंग नहीं होगी। और दूसरी बात, जब भी आपको ये कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम होती है तो सोते वक्त क्या होता है कि आपकी नाक ब्लॉक होनी शुरू हो जाती है, और अगर आप स्टीम लेके सोएंगे तो वो नाक को बिल्कुल ब्लॉक नहीं होने देगा, आप आराम से सो पाएंगे। लास्ट एस जो है वो है स्लीप। अब यहाँ पे स्लीप की हम क्यों बात कर रहे हैं? आपने जोशीना ले लिया, लाइट फूड ले लिया, और उसके बाद अगर आप बहुत अच्छी सी एक साउंड स्लीप लेते हैं तो होगा क्या? साउंड स्लीप से आपका जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो एक्टिव हो जाएगा। अब जब नॉर्मल हमारे जो डेली डे होता है उसमें क्या होता है, हमारे बहुत सारे प्रोसेसेस चल रहे होते हैं, डाइजेशन भी चल रहा होता है। अब जब सो जाते हैं तो क्या होता है, आपके जो एक्सटर्नल एक्टिविटीज़ हैं, मूवमेंट्स हैं, वो सारे बंद हो गए। आपने अपनी आंखें बंद कर ली हैं, कोई एक्सटर्नल इनपुट नहीं आ रहा, कुछ सोच नहीं रहे, लेटे हुए हैं। तो उस समय आपकी बॉडी क्या कर रही होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस जब आप सोते हैं तब होता है, दैट इज़ रिपेयर एंड ग्रोथ का। अब बॉडी में कोई भी इन्फेक्शन होता है तो वो फाइट करने के लिए हम बॉडी को जितना अच्छा टाइम और ज़्यादा टाइम देंगे उतनी जल्दी हमारा इम्यून सिस्टम ट्रिगर हो जाएगा और इफेक्ट उसको अटैक करेगा जो भी एक्सटर्नल इन्फेक्शन आया है बॉडी में। तो स्लीप बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ मैं बात करना चाहूँगी अर्ली स्लीप की। जी हाँ, कभी भी हमारी प्रॉब्लम क्या होती है, हम सोने ही देर से जाते हैं। तो उस दिन, पहले दिन जब भी आपको ये सेंसेशन हो तो ट्राई कि आप अपने बिस्तर पे जल्दी लेट जाएं। नो गैजेट्स, नो मोबाइल, नो टेलीविज़न, सबको साथ में रख दें ताकि आपकी जो भी एक्सटर्नल एक्टिविटी है वो धीरे धीरे बंद हो जाए, क्योंकि आप लेटोगे तो एकदम से तो नींद आएगी नहीं। और उस दिन आपको जो नींद लेनी है वो कम से कम 8 से 10 घंटे की लेनी है। क्यों? ताकि आपकी बॉडी को पूरा टाइम मिले और आप अच्छे से रिलैक्स होकर सो पाएँ। एंड यकीन मानिए, ये JDSS फॉलो करने के बाद जब आप मॉर्निंग में उठेंगे ना, एकदम फ्रेश, बिल्कुल एनर्जेटिक, ऐसा लगेगा कि बॉडी एक चला गया है, मतलब आप बिल्कुल फ्रेश फील करेंगे। थ्रोट में कोई भी इन्फेक्शन या खिचखिच नहीं फील होगी, आपकी नोज एकदम क्लियर होगी, एंड यू आर गुड टू स्टार्ट योर डे। तो ये थी हमारी JDSS की बहुत ही सिंपल टेक्निक। सिंपल है लेकिन बहुत इफेक्टिव है, इसे ज़रूर फॉलो करिए। और जैसे कि विंटर्स है और मौसम बदल रहा है, तो बदलते मौसम में सबसे ज़्यादा हमारा इम्यून सिस्टम थोड़ा सा वीक हो जाता है, क्योंकि वो अपने आप को मैनेज कर रहा होता है बदलते मौसम के साथ। एम्बिएंट टेम्परेचर आपका चेंज हुआ तो आपका जो बॉडी है वो थोड़ा सा एडजस्ट करता है उसी टाइम। आपने गौर किया होगा कि ये जो मौसम होता है गर्मी से सर्दी जाने का, जब भी ट्रांजिशन फेस होता है वेदर का, तभी सबसे ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम होता है। या फिर सर्दियों के बाद जब हम गर्मी की तरफ रुख कर रहे होते हैं, जैसे होली का पीरियड जो होता है फरवरी टू मार्च का, उस समय में सबसे ज़्यादा कफ एंड कोल्ड होता है। कभी आपको गर्मी लगती है, आप फ़ैन ऑन कर लेते हैं, कभी आपको सर्दी लगती है। तो ये गर्मी सर्दी का जो ट्रांजिशन है ना, उस टाइम में हमें बहुत एहतियात रखना है। और जैसे ही पहला सेंसेशन मिले, आपको क्या करना है? JDSS। सो स्टे हेल्दी, स्टे ट्यून। और हाँ, खांसी, जुकाम, सर्दी या बॉडी एक हो तो इफ ट्राई JDSS। आपकी गुड हेल्थ की कामना करते हुए स्पाई फ्रॉम काजल। और हाँ, ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे बेनिफिट हो सकें। बाय बाय।